नमस्कार साथियों। देखिए दोस्तों, राजस्थान हाईकोर्ट ने एलडीसी का जो एग्ज़ाम हुआ था उसका सेकंड पेपर यानी कि टाइपिंग टेस्ट का एग्ज़ाम डेट घोषित कर दी है। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। राजस्थान हाईकोर्ट जोधपुर नोटिस, ये आज ही का नोटिस है, 27 मई 2022। और जो टाइपिंग डेट रखी गई है वो 5 जुलाई से लेकर 7 जुलाई के बीच है। 3 दिन तक टाइपिंग टेस्ट चलेगा। एलडीसी भर्ती है ये हाईकोर्ट की।